نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها یہ سورة الزلزال ہے 99 نمبر کی سورة مدینہ منورہ میں نازل ہوئی ہے اور اس میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یاد کرو اس وقت کو جبکہ زمین میں ایک سخت قسم کا بھونچال آ جائے گا, زلزلہ قائم ہو جائے گا بڑا ہی سخت قسم کا. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا, اور زمین اپنے بوجھ کو باہر نکال دے گی. وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا, انسان کہے گا اس کو کیا ہو گیا ہے, زمین کو کیا ہو گیا ہے. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا, کہ جس دن یہ زمین اپنی تمام خبریں خود بیان کرے گی. بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا, اس وجہ سے کہ اس کے رب کا اس کو یہی حکم ہوگا, زمین کو ایسا ہی کرنے کا حکم ہوگا. اس صورت میں زمین کے زلزلے کا ذکر ہے تو اس سے کون سا زلزلہ مراد ہے؟ تو اس سلسلے میں دو رائے ہیں. ایک یہ کہ قیامت سے پہلے, جیسے جیسے قیامت کا زمانہ قریب آتا جائے گا تو زمین میں بھونچال اور زلزلوں کی کثرت ہو جائے. چنانچہ حدیث پاک میں بھی یہ بات ملتی ہے کہ قیامت سے پہلے بڑے بڑے زلزلے آئیں گے. اب یہ ایک موضوع بحث ہوگا آج کے زمانے کے اعتبار سے کہ وہ زلزلے قدرتی ہوں گے یا مصنوعی ہوں گے, یعنی اللہ ہی کی طرف سے زمین کو ہلایا جائے گا یا انسانوں کی طرف سے زمین کی پرتوں کو ہلا کر زلزلہ قائم کیا جائے گا. جیسے اس وقت قریب میں ترکی میں جو زلزلہ آیا تھا اس کے بارے میں یہ ڈیبیٹ چلی کہ بھئی یہ قدرتی ہے یا مصنوعی ہے. تو جو بھی ہو, لیکن یہ کہ قیامت سے پہلے اس طرح کے بڑے بڑے زلزلے آئیں گے. اسی طرح اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہ زلزلہ قیامت سے پہلے نہیں بلکہ قیامت قائم ہونے کے بعد آئے گا, یعنی جب ساری دنیا فنا ہو جائے گی تو اس وقت میں زمین میں بھی سخت قسم کے بھونچال آئیں گے اور زلزلے آئیں گے. تو دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا, اور زمین اپنے بوجھ باہر نکالے گی, اپنے اندر کے دفینوں کو باہر نکالے گی. تو اگر قیامت سے پہلے کا زلزلہ مراد ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کے اندر جو بہت ساری چیزیں چھپا رکھی ہیں وہ قیامت سے پہلے پہلے ظاہر ہو جائیں گے. مثال کے طور پر زمین کے اندر سونا ہے, چاندی ہے, زمین کے اندر آج کے اعتبار سے کالا سونا یعنی پیٹرول ہے, آئل ہے, گیس ہے, یہ سب زمین کے دفینے ہیں. تو یہ قیامت سے پہلے باہر آ جائیں گے. آپ دیکھیں آج سے 100 سال پہلے دنیا آئل اور پیٹرول کیا ہے اس چیز کو جانتی ہی نہیں, لیکن جب آئل نکلنے لگا تو پھر ایک جگہ نہیں کئی جگہوں سے دریافت ہونے لگا. تو یہ قیامت سے پہلے ہی تو ہوا ہے, بلکہ بعض روایتوں میں تو یہ آتا ہے کہ قیامت سے پہلے زمین سے سونا اس قدر نکلے گا کہ وہ سونا بے حیثیت ہو جائے گا. یہاں تک کہ ایک آدمی نے کسی کو قتل کیا ہوگا پیسوں کی وجہ سے, ایک آدمی نے کسی سے اپنے رشتے ناطے کو توڑا ہوگا پیسوں کی وجہ سے, یا پیسوں کی وجہ سے گناہ کیا ہوگا, سونا چاندی اتنا عام ہو جائے گا کہ وہ آدمی خود افسوس کرے گا کہ میں نے اسی سونے اور مال کے لیے کسی کو قتل کیا, یا یہ کہ میں نے اس کی وجہ سے اپنے رشتہ داریوں کو توڑا تھا. تو مطلب یہ ہے کہ اس قدر فراوانی ہو جائے گی سونے چاندی اور جو قیمتی چیزیں ہیں اس کی. چنانچہ اس کا مشاہدہ ہم آج بھی کرتے ہیں. ہماری جو اس وقت کی جنریشن ہے اس سے پہلے کی جنریشن کو ہم دیکھیں, ہمارے والد یا دادا کی جو جنریشن اس کو دیکھیں, تو وہ خود بتاتے ہیں کہ اس زمانے میں پیسوں کی قلت تھی, کم پیسوں میں لیکن کام چل جاتا تھا. اور آج کے زمانے میں پیسوں کی فراوانی ہے لیکن پیسہ بے قیمت ہوتا چلا جا رہا ہے. آج سے 10 سال پہلے اگر ہم ہمارے روپیے کا ڈالر سے موازنہ کر کر دیکھتے ہیں تو اس وقت میں ہمارے روپیے کی کیا قیمت تھی
और आज क्या कीमत हो रही है, और ये कीमत किसी पर नहीं रुकेगी बल्कि ये कीमत और बढ़ती चली जाएगी। तो मतलब ये है कि फरावानियाँ तो होंगी लेकिन उसकी हैसियत ख़त्म होती चली जाएगी, तो उसकी तरफ इशारा है। या अगर जलजले से मुराद कयामत का जलजला है, जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि जलजले से दोनों जलजले मुराद हो सकते हैं, कयामत से पहले का जलजला भी मुराद हो सकता है और कयामत का जलजला भी मुराद हो सकता है। तो अगर कयामत का जलजला मुराद हो कि ज़मीन अपने बोझ को, अपने दफीनों को बाहर निकाल देगी, तो उसका मतलब ये होगा कि ज़मीन के अंदर जो मुर्दे दफन हैं उन सब को जलजले के ज़रिए से ज़मीन बाहर फेंक देगी कि अब हशर का मैदान कायम होना है। तो इस वजह से कब्रों से लोगों को उठाया जाना है, तो उसका एक तरीका ये होगा कि ज़मीन को हिला दिया जाएगा और उसकी वजह से लोग कब्रों से बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे। وقال الانسان ما لها, इंसान कहेगा इसको क्या हो गया। चाहे कयामत से पहले जलजला आए या कयामत का जलजला आए, कि ज़मीन तो हमेशा एक जगह पर थमने वाली चीज़ थी, तो ये हिलने वाली कैसे बन गई, तो ताज्जुब की बात है। तो लिहाजा इंसान इसी पर ताज्जुब करेगा। और वाकई कि जो लोग जलजले के एहसास को महसूस करते हैं वही बता सकते हैं कि उनके दिल से यही बात निकलती है। जैसे अभी तुर्की के जलजले के जो वाकयात सामने आए, बाज़ लोगों की कारगुजारियाँ आईं कि वो लोग अपने अपने घरों में या अपने अपने ठिकानों पर थे, उन्होंने बताया कि तकरीबन 1.5 से 2 मिनट तक हमने जलजले के आसार को महसूस किया। तो अब जाहिर है कि जब आदमी महसूस करेगा तो क्या निकलेगा उसकी ज़ुबान से, यही निकलेगा मालहा, क्या हुआ, ज़मीन को क्या हो गया, क्यों हिल रही है। तो कुरान ने उसी को बताया कि इंसान कहेगा ताज्जुब की वजह से कि क्या हो गया। यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, कि उस दिन ज़मीन अपनी खबरों को बयान करें। इसका भी मतलब वही है कि अगर क़यामत से पहले का जलजला मुराद है तो ज़मीन की खबरें बयान की जाएगी कि आज फ़लाँ जगह पर जलजला आ गया है, कल फ़लाँ जगह पर आया है और फिर फ़लाँ जगह पर आया है। यानी गोया कि इस वक्त का जो मीडिया है वो ज़मीन के खित्तों की खबरें बताता है कि फ़लाँ ज़मीन के हिस्से में ये वाक़या हुआ, फ़लाँ ज़मीन के हिस्से में ये वाक़या हुआ। बल्कि आप देखेंगे न्यूज़ चैनलों को भी, तो उनकी भी जो तकसीम होती है वो ज़मीन के खित्तों के एतबार से होती है कि भाई ये BBC इंडिया है, ये BBC फ़लाँ है। तो ज़मीन के जो खित्ते हैं उसके एतबार से खबर रसा एजेंसियों का नाम भी रखा जाता है। तो या तो ये मुराद होगा, या फिर अगर कयामत का जलजला मुराद है तो फिर ये कि इस आयत का मतलब होगा कि ज़मीन अपनी खबरें खुद बयान करेगी। यानी क्या कि इंसान ने ज़मीन के पुश्त पर कैसे आमाल किए ये ज़मीन खुद बताएगी कि मेरे ऊपर गुनाह किया गया था, या मेरे ऊपर सजदा किया गया था, मेरे ऊपर नेक आमाल किए गए थे, ये बुरे आमाल किए गए थे। तो किसी और को गवाह बनाने के बजाय ज़मीन खुद गवाही दे। इसी वजह से बाज़ तजर्बाकार लोगों का ये कहना है कि आदमी अगर कहीं पर नमाज पढ़े या नेक काम करे, तो अगर दूसरी नमाज पढ़ना है, 2 रकात कहीं पर पढ़ ली है, अब अगली 2 रकात पढ़ना है, तो ज़्यादा बेहतर ये है कि अपनी जगह में थोड़ी सी तब्दीली कर दे, थोड़ा सा आगे हो जाए, थोड़ा सा पीछे हो जाए, ताकि अलग अलग जगहों पर हमारे सजदे हों और वो ज़मीन का हिस्सा और टुकड़ा हमारे हक में गवाही दे सके कि इस बंदे ने यहाँ पर नेक काम किए थे। बेअन्ना रब्बका औहा लहा, और इसके रब का इसको यही हुक्म होगा, यानी ज़मीन जो बात करेगी और गवाही देगी वो रब के हुक्म से ये सारी चीज़ें होंगी। फिर यौम इदी यस्दुरुन नासु अश्ताता, कि जिस दिन के लोग बिखरे हुए होंगे लियुरौ आमालहुम, ताकि अपने नामाए आमाल को देख सकें। इसलिए कि नामाए आमाल तकसीम किए जाएंगे, उड़ा दिए जाएंगे, और फिर जो नेक लोग होंगे उनके दाहिने हाथ में नामाए आमाल खुद ब खुद पहुँच जाएगा, और कुछ लोग होंगे जिनके बाएँ हाथ में मिलेगा, कुछ लोग ज़्यादा बड़े मुजरिम होंगे तो उनके हाथ पीठ के पीछे बंधे हुए होंगे, तो उनको पीठ के पीछे से नामाए आमाल दिए जाएंगे। तो जिस वक्त नामाए आमाल तकसीम होंगे उस वक्त लोग बिखर जाएंगे पूरी तरह से। अब क्या होगा, जब हर एक का नामाए आमाल उसके सामने आएगा, अब उसके बाद
हिसाब शुरू होगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में पेशी होगी, तो वहां पर हिसाब कैसे होगा? कहा फमन यामल मिथकाल जर्रतिन खैरन यराहु, कि जिस शख्स ने जर्रे के बराबर भी खैर का, नेकी का, भलाई का काम किया होगा वो उसको भी देख लेगा यानी पा लेगा उसका बदला। और वमन यामल मिथकाल जर्रतिन शर्रन, कि जिसने जर्रा के बराबर भी अगर बुराई की होगी तो यराहु उसको देख लेगा यानी पा लेगा। देखिए यहाँ पर कुरान ने लफ्ज इस्तेमाल किया है जर्रा, आखिरी हिस्सा या नुक्ता जिसकी तकसीम ना की जा सके, जिसकी कोई तकसीम ना हो, यानी आखिरी दर्जे की जो चीज होती जिसको अंग्रेजी में एटम कहते हैं कि उसके बाद उसकी कोई तकसीम हिस्सी तौर पर नहीं हो सकती, तो अगर इतना सा भी छोटा सा कोई अमल किया होगा तो अल्लाह तबारक ताला उसका भी बदला दे देंगे, और थोड़ा सा और छोटी सी भी अगर बुराई की होगी तो उसका भी बदला दे देंगे। उलमा ने लिखा है कि ये कुरान करीम की सबसे ज्यादा डरा देने वाली आयत है कि जर्रा बराबर भी नेकी की होगी तो उसका भी बदला मिलेगा, और जर्रा बराबर भी अगर बुराई की होगी तो उसका भी बदला मिलेगा। ये कुरान की सबसे ज्यादा डरा देने वाली आयत है। ये तो हिसाब का असल जाब्ता है। अब अल्लाह किसी के साथ फजल करना चाहे तो वो एक अलग मसला है। जैसे कि कुरान में आया है कि अल्लाह ताला बाज़ लोगों के साथ हिसाब यसीर लेंगे, आसान हिसाब लेंगे। तो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के रसूल, हिसाब तो हिसाब होता है, उसमें आसान हिसाब कैसे हो सकता है? यानी अगर किसी का ऑडिट करना है तो ऑडिट होता है, उसमें आसान ऑडिट और मुश्किल ऑडिट तो नहीं होता, तो फिर आसान हिसाब का क्या मतलब है? फरमाया कि आयशा कि अल्लाह तबारक ताला एक बंदे को बुलाएंगे और उसके सामने उसके आमाल को पेश किया जाएगा कि बंदा तूने ये किया, ये किया, ये किया, ये किया। अब उसको गुमान हो जाएगा, यानी इतनी सारी बुराइयां उसकी सामने आ जाएगी, उसको गुमान होगा कि अब मेरा तो जहन्नम में जाना पक्का है। लेकिन अल्लाह तबारक ताला कहेंगे कि जा बंदे, मैंने तुझे माफ कर दिया। तो अगर जिसके साथ ऐसा हो वो हिसाब यसीर है, आसान हिसाब है। और फरमाया कि मन नूकिशा फकद उज़्ज़िबा, और किसी से अगर पूछा गया कि तूने ये गुनाह क्यों किया तो बस उसका तो गया कि वह अजाब में मुबतला हो गया। यानी अल्लाह ने अगर सवाल किया कि तुमने क्यों किया ये गुनाह, तो बंदा क्या जवाब दे सकता है, क्या एक्सक्यूज पेश कर सकता है, क्या बहाना बना सकता है कि मैंने इस बहाने की वजह से ये गुनाह किया? जाहिर है कि अल्लाह के सामने तो कोई बहाना नहीं चल सकता है। तो इस आयत में अल्लाह तबारक ताला ने जाब्ते को बताया है। तो एक होता है जाब्ता, एक होता है राबता, कि अल्लाह तबारक ताला किसी के साथ आसान हिसाब ले ले, अल्लाह तबारक ताला किसी को ऐसे ही माफ कर दे, ये उसके फजल की बात है। लेकिन जाब्ता और कानून तो ये है कि जर्रा बराबर नेकी का भी बदला मिलेगा और जर्रा बराबर बुराई का भी बदला मिलेगा। अल्लाह तबारक ताला हम सबको अपने फजल में रखे, बगैर हिसाब किताब के अल्लाह तबारक ताला आगे बढ़ा दे, और आखिरी दर्जे में अल्लाह हिसाब यसीर के साथ हमें आसानी से पार करा दे।